कभी कभी जिंदगी की सबसे बड़ी जादुई चीज कोई जादू की छड़ी नहीं होती, बल्कि अपनों का प्यार और उनकी सीख होती है। एक छोटे से गांव में आरव नाम का एक 1 साल का लड़का रहता था। वो अक्सर उदास रहता था। यूं लगता था कि उसके पास कुछ भी अच्छा नहीं है, ना महंगे खिलौने, ना नए कपड़े और ना ही दूसरे बच्चों जैसी सुविधाएं। हर शाम वो अपनी दादी के पास बैठता, लेकिन उसके चेहरे पर कभी मुस्कान नहीं होती थी। एक दिन दादी ने प्यार से उसके सर पर हाथ फेरा और बोली, बेटा, मेरे पास एक जादुई कहानी है। जो आयसी दिल से सुनता है, उसकी जिंदगी हमेशा के लिए बदल जाती है। आरव हंस पड़ा और बोला, दादी, कहानी भी कभी जादुई होती है? दादी मुस्कुराई और बोली, बेटा, असली जादू कहानी में नहीं, उसकी सीख में होता है। फिर दादी ने कहानी शुरू की। बहुत साल पहले एक गरीब लकड़हारा था। उसके पास धन दौलत नहीं थी, लेकिन वो हर दिन किसी ना किसी की मदद जरूर करता था। कभी किसी भूखे को रोटी खिला देता, कभी किसी बुजुर्ग को सहारा दे देता। लोग उससे कहते थे कि इतनी गरीबी में भी दूसरों की मदद क्यों करता है। वो बस मुस्कुराकर कहता, जो खुशी बांटने से मिले, उससे बड़ा खजाना दुनिया में कोई नहीं। समय बीतता गया। एक दिन उस लकाधरे की मदद से एक छोटे बच्चे की जान बच गई। सालों बाद वही बच्चा बड़ा होकर गांव का डॉक्टर बना। उसने पूरे गांव का मुफ्त इलाज करना शुरू कर दिया। दादी ने आरव की तरफ देखा और पूछा, बेटा, बताओ, असली जादू किसमें था? आरव कुछ देर सोचता रहा, फिर धीरे से बोला, दादी, जादू टू अस लकाधरे की अच्छाई में था। दादी की आंखें चमक उठी। बिल्कुल सही, अच्छाई कभी बेकार नहीं जाती। वो किसी ना किसी दिन लौटकर जरूर आती है। उस रात आरव बहुत देर तक सोचता रहा। अगली सुबह स्कूल जाते वक्त उसने रास्ते में एक बुजुर्ग को सड़क पार करवाई। एक दोस्त की टूटी हुई पेंसिल अपनी पेंसिल से बदल दी और घर लौटकर पहली बार दादी को गले लगाकर बोला, दादी, आपकी कहानी सच में जादुई थी। दादी मुस्कुराई। उनकी आंखों में खुशी के आंसू आ गए। उस दिन के बाद आरव कभी किसी चीज की कमी का शिकवा नहीं करता था। उसने समझ लिया था कि इंसान की असली दौलत उसका दिल और उसकी अच्छाई होती है। अगर आपको भी लगता है कि प्यार, दया और अच्छाई ही दुनिया का सबसे बड़ा जादू है, तो इस कहानी को अपनों के साथ जरूर शेयर कीजिए। और ऐसी ही दिल को छू लेने वाली कहानियों के लिए कास्तवी को सब्सक्राइब करना ना भूले।